Hello students, welcome back to day 3 of our chapter Nature and Significances of Management। इससे पहले कि हम शुरू करें, मैं आपको एक प्रीव्यू दिखा दूं हम कितना कुछ सीखने वाले हैं। हैव अ लुक, ओके। और जैसा कि हर बार मैं कहता हूं, यदि हम अपने से रियल लाइफ से कनेक्ट करें तो बड़ी आसानी से इन सभी बातों को हम सीख सकते हैं। ओके, सो लेट अस स्टार्ट। नेक्स्ट टॉपिक इज नेचर ऑफ मैनेजमेंट। नेचर ऑफ मैनेजमेंट में आपको डिस्कस करना है कि मैनेजमेंट एज साइंस, मैनेजमेंट एज आर्ट एंड मैनेजमेंट एज प्रोफेशन। ठीक है, कि मैनेजमेंट विज्ञान है या मैनेजमेंट कला है या मैनेजमेंट एक ट्रेंड वाला प्रोफेशन है। सबसे पहले हम समझते हैं मैनेजमेंट एज साइंस। ठीक है, अब मैनेजमेंट अगर साइंस है तो साइंस की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो मैनेजमेंट में दिखनी चाहिए। तो साइंस की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल, सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। साइंस इज अ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। साइंस के जो रूल्स होते हैं वो फिक्स होते हैं। H2 + O गिव्स H2O, CO + 2 गिव्स CO2। आप धरती पे पानी ढूंढो तो H2, मून पे जाके पानी ढूंढो तो H2O। तो हर जगह पानी का फॉर्मूला तो क्या है? कॉमन है। इट्स अ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। देन साइंस इज बेस्ड ऑन रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स। ठीक है, यहाँ लगातार एक्सपेरिमेंट्स होते रहते हैं और ये देखा जाता है कि रिजल्ट हर बार क्या आना चाहिए? एक जैसा आना चाहिए। सो ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स है साइंस की। तीसरा, यूनिवर्सल वैलिडिटी। यूनिवर्सल है ना, वही पूरा ब्रह्मांड, पूरे यूनिवर्स के अंदर इसकी वैलिडिटी है। आप धरती पे पानी ढूंढो H2O, आप मून पे पानी ढूंढो H2O। ये क्या होता है? यूनिवर्सल वैलिडिटी। ओके, ये हर जगह एक जैसा होता है और इसका आउटपुट भी क्या होता है? एक जैसा होता है। एंड द लास्ट वन इज साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन, यानी वही कि इनके जो साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस होते हैं वो बिल्कुल सटीक होते हैं और स्पेसिफिक होते हैं। हर बार परिणाम एक जैसे मिलते हैं। क्या आपको लगता है कि ये जो चारों पॉइंट्स हैं ये मैनेजमेंट के ऊपर भी फिट होते हैं? जैसे पहला पॉइंट है सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, तो वेरी ट्रू। मैनेजमेंट ऑल्सो हैज़ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। मैनेजमेंट की मोटी मोटी बुक्स है, मैनेजमेंट के लिए बड़े बड़े कॉलेजेस हैं जैसे AIMA, और यहाँ पर प्रोफेशनल ट्रेनिंग्स होती है, बाकायदा डिग्रीज मिलती है, सर्टिफिकेट्स मिलते हैं और इसका सिलेबस कंटेंट सब कुछ फिक्स है। सो मैनेजमेंट इज ऑल्सो अ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। देन बेस्ड ऑन रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स। क्या मैनेजमेंट में रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स होते हैं? यस, जिस तरीके से हमारे पूर्वज बिजनेस को करते आ रहे हैं हम भी उसी तरीके से कर रहे हैं। जब हमें रिजल्ट्स नहीं मिलते, डिज़ायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिलते, तो हम उसके अंदर चेंजेस करने की कोशिश करते हैं। जब लगता है कि बिजनेस अब नहीं चल रहा है तो हमें स्ट्रैटेजीज में चेंजेस करना पड़ता है। एंड वी कीप ऑन लर्निंग समथिंग न्यू। नेक्स्ट इज यूनिवर्सल वैलिडिटी। यूनिवर्सल वैलिडिटी से हम यहाँ एग्री नहीं हो सकते। सपोज कीजिए कि मेरा बिजनेस है डायमंड बनाना, तो डायमंड इंडस्ट्री के ऊपर मैनेजमेंट करने का तरीका बहुत ही अलग होगा। कोई दूसरा व्यक्ति है, उसका काम है प्लास्टिक के बैग्स बनाना, पॉलीथीन बनाना, पन्नियाँ बनाना, तो उसका मैनेजमेंट का तरीका कुछ और होगा। मेरे यहाँ पर सिक्योरिटी बहुत टाइट होगी, एक भी डायमंड मिस हुआ तो हज़ारों लाखों का नुकसान हो जाएगा। वहाँ पर पन्नियों का पूरा एक बैग गायब हो गया तो नुकसान फिर भी कुछ 100 रुपये के अंदर ही होगा, हज़ारों लाखों में नुकसान नहीं होगा। सो मैनेजमेंट की स्ट्रेटेजी कई बार अलग अलग जगह क्या होती है? अलग होती है। इसकी एक जैसे यूनिवर्सल वैलिडिटी नहीं होती। ओके, देन साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस, या हम कह सकते हैं स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशंस। हर बार मैनेजमेंट करने का तरीका हर व्यक्ति का अलग अलग होता है, तो उनके ऑब्जर्वेशंस भी क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। तो यहाँ पर इन 4 पॉइंट्स में से 2 पॉइंट्स हमारे फेवर में है और 2 पॉइंट्स हमारे अगेंस्ट में है। कौन से 2 पॉइंट अगेंस्ट में है? यूनिवर्सल वैलिडिटी एंड साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस। ठीक है, आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर है। आवर नेक्स्ट टॉपिक इज मैनेजमेंट एज आर्ट। ठीक है, अब पहले ये मालूम करना होगा आर्ट क्या है। ठीक है, म्यूज़िक एक आर्ट है, सिंगिंग एक आर्ट है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करना वो एक आर्ट है, डांसिंग करना वो भी एक आर्ट है, ड्राइंग्स करना, पेंटिंग्स करना वो भी एक आर्ट है, किसी बिजनेस को चलाना वो भी एक आर्ट है, अपनी फैमिली के लोगों को साथ लेकर चलना वो भी एक आर्ट है। तो समझ गए आप आर्ट क्या होता है। अब आर्ट के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, आर्ट्स में क्या क्या बातें पाई जाती है। सबसे पहला है एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। इट मीन्स अगर आप म्यूज़िक प्ले करने की बात कर रहे हो तो उसके ऊपर बहुत सारी बुक्स मार्केट में अवेलेबल है। तो क्या मैनेजमेंट के स्टडीज़ को लेकर बुक्स अवेलेबल है? यस, बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, बहुत सारी थ्योरीज अवेलेबल है। सो वी हैव थियोरेटिकल नॉलेज, इसके लिए हमारे पास बुक्स होती है। द सेकंड वन इज बेस्ड ऑन प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। वेरी ट्रू। यदि कोई व्यक्ति बार बार बिजनेस एक्टिविटीज़ कर रहा है,
हर साल बिजनेस एक्टिविटीज़ कर रहा है और उसको पॉजिटिव आउटकम मिलते ही जाएंगे। अगर वो सीख रहा है कुछ, अपने फेलियर से कुछ सीख रहा है, आगे जाके उनको कवर कर रहा है, तो बिजनेस में डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। जितना पुराना बिजनेसमैन, जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस, सक्सेस होने के चांसेस भी उतने ज़्यादा। एंड द थर्ड वन इज़ पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशंस। सपोज कीजिए कि एक सिंगर है, उसे सुर ताल का बहुत अच्छे से नॉलेज है, वॉइस मॉड्यूलेशन उसको बहुत अच्छे से आती है, और एक गाना ऑलरेडी कोई गा चुका है, अब उसको ये गाना गाना है, तो वो उस गाने को जब गाएगा तो उसके अंदर वो अपनी क्रिएटिविटी को डालेगा, उसको उस गाने को अपना बनाने की कोशिश करेगा, उसको वो डिफरेंट वे में गाने की कोशिश करेगा कि ऐसा कभी किसी ने इससे अच्छा ना गाया हो। तो बस मैनेजमेंट का भी ऐसे ही है, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशंस है। नॉलेज मैनेजमेंट का सबको वही मिलता है, थ्योरेटिकल नॉलेज सबके पास वही होता है, प्रैक्टिस सभी करते हैं, लेकिन एट लास्ट सबसे बेटर कौन होता है, जिसका पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन सबसे अच्छा होता है। सो इन दिस वे मैनेजमेंट इज एन आर्ट। ओके, सो आवर थर्ड टॉपिक इज मैनेजमेंट एज प्रोफेशन। क्या मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है? ये समझने से पहले हमको ये समझना होगा कि प्रोफेशन क्या होता है और प्रोफेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होते हैं, और फिर हमें कंपेयर करना होगा कि क्या ये कैरेक्टरिस्टिक्स मैनेजमेंट में भी पाई जाती है। अगर हाँ, तो हम उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। फाइन, तो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स प्रोफेशन का, और फिर ये देखना है क्या वो मैनेजमेंट में है। द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स इज वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज। ओके, वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज मीन्स क्या पढ़ना है, सब कुछ नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ना है। ठीक है, सपोज आप MBA कर रहे हो तो आपको बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करना सीखना है, वहाँ पे एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो एक अलग कॉन्सेप्ट हो गया। तो लाइन ऑफ साइट आपकी क्लियर है, एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, रिसोर्स मटेरियल अवेलेबल है, स्कॉलर्स, रिसर्चर्स वो लगातार इन टॉपिक्स के ऊपर स्टडी कर रहे हैं और उनको और बेटर से बेटर बनाते जा रहे हैं। तो क्या मैनेजमेंट की भी बुक्स अवेलेबल है? क्या मैनेजमेंट की टेक्निक्स को इम्प्रूव किया जा रहा है? क्या उसके ऊपर भी रिसर्च हो रही है? क्या उसका भी स्कॉलर्स है? यस। तो प्रोफेशन का जो पहला पॉइंट है वो मैनेजमेंट में पाया जाता है। प्रोफेशन का सेकंड पॉइंट दैट इज रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, क्या कोई भी व्यक्ति डॉक्टर का काम कर सकता है? क्या कोई भी व्यक्ति ऑपरेशन थिएटर में घुस का ऑपरेशन कर सकता है? नहीं। फाइन, ये काम सिर्फ डॉक्टर का है, इसे सिर्फ डॉक्टर ही कर सकता है। यदि हमें किसी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने हैं तो क्या ये काम कोई भी कर सकता है? क्या ये एक फिजिक्स केमिस्ट्री वाला बंदा कर सकता है? क्या इसे आर्ट्स वाला बंदा कर सकता है? नहीं। एक कंपनी के फाइनेंशियल अकाउंट्स, करोड़ रुपीस के अकाउंट्स वही एनालाइज कर सकता है, वही प्रिपेयर कर सकता है जिसके पास पर्टिकुलर नॉलेज हो। तो भाई प्रोफेशन में होती है रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। सवाल ये उठता है क्या मैनेजमेंट में भी रिस्ट्रिक्टेड एंट्री होती है? मेरे हिसाब से नहीं होती। कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास थ्योरेटिकल नॉलेज या बुकिश नॉलेज, पर्टिकुलर सिस्टमेटिक नॉलेज नहीं होता, लेकिन फिर भी वो बिजनेस कर रहे हैं और आज वो ग्रैंड सक्सेस है, बहुत सक्सेसफुल बिजनेस रन कर रहे हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि जो MBA करा होगा केवल वही बिजनेस चलाएगा? नहीं, अनपढ़ लोग भी बिजनेस चला रहे हैं। तो मैनेजमेंट में रिस्ट्रिक्टेड एंट्री वाला कॉन्सेप्ट फिलहाल तो नहीं है, लेकिन आगे जाकर आ सकता है। ओके, थर्ड पॉइंट, प्रोफेशनल एसोसिएशन। ये एसोसिएशंस गवर्नमेंट एफिलिएटेड है, इनके द्वारा आपको जो सर्टिफिकेट्स मिलते हैं तो वो सर्टिफिकेट मिलने के बाद ही आप अपनी एज अ डॉक्टर प्रैक्टिस कर सकते हो। किसी के भी अकाउंट्स को अप्रूव कौन करेगा? जो CA होगा। और CA कौन? जो गवर्नमेंट के किसी एफिलिएटेड एसोसिएशन से रजिस्टर्ड होगा और उसके द्वारा कोई सर्टिफिकेट उसके पास होगा तो ही वो उस काम को कर सकता है। लेकिन एक बात है, यदि हमें क्या करना है, किसी बिजनेस का मैनेजमेंट करना है, ठीक है, सपोज कीजिए कि मेरे को एक खिलौना बनाने की कंपनी खोलनी है, आज की तारीख में ही खोलनी है, तो क्या उस कंपनी को खोलने के लिए मेरे पास MBA, CA, CS क्या ऐसा कोई डिग्री होना कंपलसरी है? बिल्कुल भी नहीं। सो ये पॉइंट भी अभी मैनेजमेंट के ऊपर लागू नहीं होता है। देन द लास्ट पॉइंट इज एथिकल कोड्स। ठीक है, डॉक्टर्स के अपने एथिकल कोड्स हैं, उनका मोटिव क्या होता है? सर्विस मोटिव, समाज सेवा करना, तो उनके अपने एथिकल कोड्स होते हैं। एक CA का भी अपना एक एथिकल कोड्स होते हैं, उनकी अपनी ड्यूटीज़ होती है, उनकी अपनी रिस्ट्रिक्शंस होती है, हदें होती है जिसमें रहकर उन्हें अपना काम करना होता है। फाइन, सो दीज आर द पॉइंट्स जो हमने पढ़े नेचर ऑफ मैनेजमेंट के अंदर। सो दीज आर द पॉइंट्स ऑफ नेचर ऑफ मैनेजमेंट। इन सभी कीवर्ड्स को आपको ध्यान लगाकर याद रखना है।